नियम उल्लंघन अभियोग में महाराष्ट्र में कफ सिरप प्रस्तुतकारी संस्था 6 कंपनी लाइसेंस रद्द होती एने सूचना देते खाद्य और औषध प्रशासन मंत्री संजय राठौर। राज्य में कफ सिरप प्रस्तुत करता 108 प्रस्तुतकर्ता मध्य 84 कंपनी विरोध में तदंत जारी रही। तेज से 6 कंपनी लाइसेंस रद्द होता बेले औषध उत्पादन बंद लगी 4 कंपनी को कहुई। 17 कंपनी को कारण दर्शाओ नोटिस जारी होती। गत वर्ष उत्तर प्रदेश नोएडा स्थित एक कंपनी द्वारा प्रस्तुत कफ सिरप खाई उज्बेकिस्तान 18 जन शिशुंकर मृत्यु पर राज्य में यहां नहीं विभिन्न स्तर में तीक्ष्ण नजर रखा। सेपरी गत वर्ष भारतीय कफ सिरप खाई गांबियार 66 शिशुंकर मृत्यु घटी।